अरे बच्चे, चोर चोरी की गाड़ी चुरा कर ले जा रहा है। कौन सी गाड़ी चोरी की लगती है, चले देखते हैं। यही गाड़ी चोरी की लगती है। इसको देखने से पहले बेटा, इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देगा तो तुम्हारी घर पे गुड न्यूज जरूर आएगा। अगर नहीं किया तो तुम्हारे साथ कुछ बुरा जरूर होगा, ये मेरा आशीर्वाद रहेगा। बेटे, जाते जाते कमेंट में गुड न्यूज लिख देना। अरे इसका तो पापड़ी बन गया।